engineering from IIT. He did not take up any posh corporate job, but followed his first passion of teaching and setting up the Keystone Universe of Education in Ahmedabad. Really proud of you, sir, and congratulations, and looking forward to many more such ventures coming. नेक्स्ट इज अनदर फॉर्म, एक लास्ट फॉर्म रह गया है, पैरामेट्रिक फॉर्म ऑफ टेंजेंट का मतलब क्या हुआ? पैरामेट्रिक फॉर्म ऑफ टेंजेंट का मतलब हुआ टेंजेंट जिसमें टी का यूज हो। सो हमें वाई स्क्वायर इक्वल टू 4x की अगर मैं बात करता हूं तो उसका पॉइंट हमें पता है 280 square comma 280। Tangent at 80 square comma 280 is basically parametric form of tangent. तो point अगर हमें पता है तो we can use the point form because this is point of contact, और point of contact में भी use point form. So tangent will become y square will be, look, we are using t equal to 0, that will give you y1 equal to 4a, x की जगह x plus x1 by 2 and x1 is 80 square. So ये देखना, ये 2, ये 4 और ये 2 cancel हो गए, a और a cancel हो गए, तो मिला ty equals to x plus 80 square. What we get is ty equal to x plus 80 square. That is tangent or parametric form of tangent to the parabola y square equal to 4a. So in future, we are going to use this and only this, even if slope is given. Okay, so we'll do that. Now, y square equal to minus 4ax over 2, kya? Same, ty equals to minus x plus 80 square. Kyunki kya karna tha hame? X ka sign change karna. Now, x square equal to 4ay will give you tx equal to y plus 80 square, and x square equal to minus 4ay में क्या हो जाएगा? tx equal to minus y plus 80 square. So these are the parametric form of tangent. So that was parametric form of tangent. So everywhere we are going to use only parametric form. So कैसे वो आगे questions में आएगा? And now I am going to tell you so many things. So one by one, let's take it. Let us take, this is a parabola और इसका एक tangent है ty equals to x plus 80 square, which is somewhere like this. So first thing, what is this point? ये point कहाँ है? What is this point? So this point is basically t, which is in detail 80 square comma 280. That is completely all right. There is no issue at all. What is slope of the tangent? What is slope of this tangent? And slope of this tangent is 1 by t. If you remember, y equal to mx plus c hota hai.
या ए एक्स प्लस बी वाई प्लस सी होता है, तो यूजिंग दैट यू विल फाइंड स्लोप ऑफ दिस टेंजेंट इज 1 बाय डी. नाउ सपोज इफ यू नीड टू टेंजेंट्स, अगर हमें दो टेंजेंट चाहिए होगा सो क्या लेंगे टेंजेंट, सो आई विल टेक टी वन वाई इक्वल्स टू एक्स प्लस ए टी वन स्क्वायर एंड टी टू वाई इक्वल टू एक्स प्लस ए टी टू स्क्वायर. अगर एक टेंजेंट है तो टी वाई इक्वल टू एक्स प्लस ए टी स्क्वायर, और दो टेंजेंट हैं तो एक टी वन ले लेते हैं और एक टी टू ले लेते हैं. नाउ इफ आई हैव दीज टू टेंजेंट्स, वन एट टी वन एंड लेट अस टेक अदर एट टी टू, सो ये जो पॉइंट है इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, वो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन क्या हो, सो दैट पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन of tangents at T1 and T2. Point of intersection of tangents at T1, T2, it is AT1, T2, comma AT1 plus T2. जो point P है इसका coordinate होगा AT1, T2, comma AT1 plus T2. कैसे? ये दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं. सबट्रैक्ट करोगे तो मिलेगा t1 माइनस t2 y इक्वल्स टू, बोलो x और x कैंसिल हो गया, तो बचा क्या a t1 स्क्वायर माइनस a t2 स्क्वायर. इक्वेशन 1 एंड इक्वेशन 2, तो इक्वेशन 1 माइनस 2 विल गिव अस दिस. Now, ये t1 square minus t2 square है, इसको t1 minus t2 से कट करेंगे तो t1 plus t2 आएगा. Now this y comes out to be a t1 plus t2. तो देखो y कोऑर्डिनेट मैच हो गया a t1 plus t2. अब ये y किसी भी एक इक्वेशन में पुट करोगे तो आपको x का वैल्यू आ जाएगा. बोलो what do we get x? X will be a T1, T2, your homework, you can solve on your own and you will see the point of intersection is AT1, T2, comma AT1 plus T2. So you have to remember point of intersection of tangent at T1, T2 is AT1, T2, comma AT1 plus T2, where the point of tangency are T1 and T2. So these are basically so many properties or so many results I'm going to tell you. So, you have to remember as many as possible. जितने आप याद कर सके उतना आपके लिए अच्छा रहेगा. Next. Now, I am taking a special case of the last scene. If that T1, T2 are ends of a focal chord, जब भी chord focus से पास होगा, तो we call it focal chord. तो इसका अगर tangent मैं बनाता हूँ, if I draw the tangent at T1 and T2, so their point of intersection will be what? So their point of intersection will be as usual AT1 T2 comma AT1 plus T2. But we know that ki if in case of focal chord, what? Focal chord ki baat aati hai, sabse pehle dimag mein kya aana chahiye? कि T1 T2 equals to minus 1, और दूसरा कि segment of focal chords का harmonic mean semi-latus rectum 2a होता है. So this T1 T2 is minus 1, so what would be the final point? Minus a comma a T1 plus T2. तो देखो x coordinate जो है वो तो fix हो गया, और x coordinate अगर fix है minus a, तो टेल मी माइनस ए पे ही सारे पॉइंट होंगे, और एक्स इक्वल टू माइनस ए क्या होता है? एक्स इक्वल टू माइनस ए होता है डायरेक्ट्रिक्स. इट मींस कि अगर फोकल कॉर्ड के एंड्स पे टैंजेंट बनाओगे तो वो डायरेक्ट्रिक्स पे इंटरसेक्ट करेंगे. सो नोट डाउन टैंजेंट्स एट द एंड्स ऑफ focal chord meet at
डायरेक्ट्रिक्स, प्रॉपर्टी है, याद कर लो अच्छा रहेगा। सेकंड, स्लोप क्या है पहले वाले टैंजेंट का, 1/T1। सेकंड वाले टैंजेंट का स्लोप क्या है, 1/T2। M1 M2 क्या है, 1/T1 into 1/T2, that is 1/T1 T2, and 1/T1 T2 is -1। क्यों? क्योंकि T1 T2 -1 फोकल कॉर्ड का एंड है। सो स्लोप्स का प्रोडक्ट -1 आने का मतलब क्या हुआ? स्लोप्स का प्रोडक्ट -1 आने का मतलब यू वेल नोन रिजल्ट कि लाइंस आर परपेंडिकुलर। इसका मतलब अगर फोकल कॉर्ड के एंड पे टैंजेंट बनाओगे तो वो आपस में परपेंडिकुलर भी होंगे। सो टैंजेंट्स एट द एंड ऑफ फोकल कॉर्ड मीट अ डायरेक्ट्रिक्स एंड आर परपेंडिकुलर आल्सो, एंड आर परपेंडिकुलर आल्सो। सो दो दो चीजें मिली। एक और, इसका मतलब हुआ कि एनी टू परपेंडिकुलर टैंजेंट्स टू द पैराबोला मीट एट डायरेक्ट्रिक्स, एंड इसका मतलब कि परपेंडिकुलर टैंजेंट्स के इंटरसेक्शन का लोकस है डायरेक्ट्रिक्स, एंड परपेंडिकुलर टैंजेंट्स के इंटरसेक्शन के लोकस को हम क्या बोलते हैं, वी कॉल इट डायरेक्टर सर्कल। अगर आपको नहीं पता तो सर्कल के वीडियो में देखिएगा, पहली बार वहां पे टैंजेंट्स परपेंडिकुलर का केस आया था। सो टैंजेंट्स अगर परपेंडिकुलर हो तो उनके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन का लोकस डायरेक्टर सर्कल कहलाता है। सर्कल का डायरेक्टर सर्कल सर्कल होता है, पैराबोला का डायरेक्टर सर्कल ये डायरेक्ट्रिक्स हुआ, एंड सो डायरेक्ट्रिक्स इज डायरेक्टर सर्कल ऑफ द पैराबोला। तो किसी भी पैराबोला का डायरेक्ट्रिक्स उसका डायरेक्टर सर्कल होता है। मतलब कोई भी दो परपेंडिकुलर टैंजेंट लोगे वो डायरेक्ट्रिक्स पे मीट करेंगे। दूसरे तरीके से अगर देखें तो डायरेक्ट्रिक्स के किसी भी पॉइंट से टैंजेंट निकालोगे ना वो परपेंडिकुलर ही आएगी। सो टैंजेंट फ्रॉम एनी पॉइंट ऑफ डायरेक्ट्रिक्स विल ऑलवेज बी परपेंडिकुलर। सो दीज आर द प्रॉपर्टीज दैट आर वेरी यूजफुल इन द एग्जामिनेशन। अब एक अच्छी बात बताओ, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया कि एक ये पॉइंट है, दिस इज अ पॉइंट एंड दिस इज द पैराबोला, फाइंड एंगल बिटवीन द टैंजेंट्स टू दिस पैराबोला फ्रॉम दिस पॉइंट, व्हाट विल यू डू? व्हाट वी कैन डू इज कि अभी एग्जांपल एक हमने किया था यहाँ पे टैंजेंट फ्रॉम find tangent to the parabola y plus 1 equal to x minus 2 whole square from 1 comma minus 2. So what we did is point given hai, to point slope form se line ka equation likh liya, line with one unknown, kyunki condition apne paas ek hi hai d equal to 0 lagaya to slope mil gaya. Ab slope ke baad seedha angle aa jayega m1 minus m2 upon 1 plus m1 m2, aapko equation of line ki zarurat nahi padegi. Lekin Now I'm going to tell you the magical concept, and the magical concept is exams में questions जो angle के होते हैं उनका answer 90 होता है, फिर खत्म। कोई भी question पूछा जाएगा आपसे exam में answer will be always 90। बट आप मेरी बात तो ऐसे मानेंगे नहीं, चेक कर लेना। किसी भी एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन पूछा गया हो द आंसर विल बी ऑलवेज 90। अगर ऑप्शन में है तो, अगर ऑप्शन में नहीं है तो बात अलग है, पर अगर ऑप्शन में 90 है तो 90 आंसर होगा। ओके, नाउ गो एंड चेक। अब व्हाट इज द आइडिया बिहाइंड दिस? एक चीज बताओ, अगर क्वेश्चन पूछा गया ये कि एंगल बिटवीन द टैंजेंट टू दिस पैराबोला फ्रॉम दिस पॉइंट, कितना लेंथी हो जाएगा? पहले लाइन लिखो, फिर d इक्वल टू 0 लगाओ, फिर क्वाड्रेटिक सॉल्व करो, फिर m निकालो, फिर m1 minus m2 upon 1 plus m1 m2, मतलब टू मच वर्क।
तो वो सब्जेक्टिव हो गया ना, वो बोर्ड के एग्जाम में पूछ लेंगे, सब्जेक्टिव पेपर में पूछ लेंगे। पहले रुड़की का एग्जाम हुआ करता था, आईआईटी रुड़की जो अभी है, पहले अलग से एक कॉलेज हुआ करता था रुड़की इंजीनियरिंग कॉलेज, उसका अलग से एग्जाम होता था रुड़की इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जामिनेशन 8 रुपए, उसमें सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते थे, ऐसे डिफिकल्ट वाले लेंथी वाले करते रहो। बट दीज डेज इट इज ऑब्जेक्टिव, और ऑब्जेक्टिव में इट्स नॉट अबाउट ऑलवेज सॉल्विंग लॉन्ग क्वेश्चंस, इट इज अबाउट स्मार्ट अप्रोच। सो इफ आई टेल यू कि एंगल्स आर ऑलवेज 90, सो आई नो यू विल नॉट बिलीव मी, सो व्हाट आई आस्क यू, ओके डोंट बिलीव मी, बट एटलीस्ट यू कैन चेक फॉर 5 सेकेंड्स। अगर 5 सेकेंड्स में अगर मेरे तरीके से आंसर आता है तो कर लेने का, नहीं आता है तो अपना मेथड जो भी आपको लगाना है लगा लेने। So suppose there is a question and you have to find the answer. So let's take one example. Y square equal to 16x. Find angle between tangents from -4, 3. Find angle between the tangents from -4, 3. Tell me what will you do? एक तो पूरा तरीका है, but what I will do? I will write 90. Check कर लो. And now you will say, sir आपका question बनाया हुआ है, आपने question बनाया, आपको point पता है, 90 है तो आपने लिख दिया. But हमें कैसे पता चलेगा कि 90 है? So the answer is, क्योंकि मैंने बोला है 90. So answer will be 90, but I know you will not believe me. So what we do is, give me 5 seconds. और 5 सेकंड में हमें करना क्या है? We know that कि अगर tangents perpendicular, ध्यान से सुना, हमें पता है कि अगर tangents perpendicular हैं, तो उनका intersection directrix पे होगा। You just have to check कि ये point इसके directrix पे है या नहीं। और directrix क्या होता है? X plus A equal to 0। ये point बोलो satisfy करता है? Yes। आंसर 90। अगर ये पॉइंट इस पे सैटिस्फाई नहीं करता तो आप अपना मेथड यूज कर सकते हैं। सो व्हाट आई एम गोइंग टू टेल यू द सेम थिंग, लिसन केयरफुली, कि जब भी कोई एंगल का केस पूछा जाएगा, एंगल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो आंसर हैज टू बी 90। अब 90 फाइंड करना, एंगल फाइंड करना विल बी अ डिफिकल्ट टास्क, बट 90 के लिए चेक करना आसान है। जस्ट लाइक कि अगर दो लाइंस के बीच का एंगल पूछा है एंड यू आर यूजिंग m1 minus m2 upon 1 plus m1 m2, इट विल बी गिव यू द आंसर, करेक्ट आंसर, बट इट विल टेक सम टाइम। वेयर एज इफ यू चेक फॉर 90, कैसे? m1 m2 इक्वल टू -1, मल्टीप्लाई करो, 1 सेकंड का काम है, -1 आया तो 19 है, तो कैलकुलेट कर लेंगे। सो व्हाट आई एम टेलिंग यू कि जब 90 का जो एंगल का केस होगा उसमें आप चेक कर लो कि 90 है या नहीं। जैसे इस क्वेश्चन में पैराबोला में चेक करने के लिए क्या है, चेक करो डायरेक्ट्रिक्स पे है या नहीं। डायरेक्ट्रिक्स निकालना 2 सेकंड का काम है और पॉइंट पुट करना तो कुछ टाइम लगेगा ही नहीं। सो अगर डायरेक्ट्रिक्स कैलकुलेट फाइंड करो, अगर वो पॉइंट सेटिस्फाई करता है तो इट मींस द एंगल इज 90, और अगर नहीं किया सेटिस्फाई तो ना, दूसरा मेथड नहीं लगाएंगे, आपने डायरेक्ट्रिक्स गलत निकाला है, यू हैव गॉट द रॉन्ग डायरेक्ट्रिक्स और यू आर यूजिंग द रॉन्ग पॉइंट, बिकॉज व्हाट आई एम टेलिंग यू इज दैट आंसर इज ऑलवेज 90 डिग्रीज। सो थिंक अबाउट इट एंड यूज इट इन योर फ्यूचर। सो आंसर आ गया। So tangents at the ends of focal cord are perpendicular to each other and meet at directrix, and two tangents from any point of the directrix are perpendicular and meet the parabola at ends of focal cord. Directrix से कोई भी tangent, दो tangent बनाओगे किसी भी point से तो parabola को touch तो करेंगे ना, और पैराबोला को जहां टच करेंगे वो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट हुआ, और उनको ज्वाइन करने वाले कॉर्ड को बोलते हैं कॉर्ड ऑफ कांटेक्ट। शॉर्ट में फुल क्या होता है?
कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट ऑफ टैंजेंट. इन दिस केस ये जो लाइन है ब्लू बैकग्राउंड, तो ये जो लाइन है T1 T2 को ज्वाइन करने वाला, दैट इज पॉइंट ऑफ कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट ऑफ दिस पॉइंट P. तो P पॉइंट का कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट क्या होगा? एक फोकल कॉर्ड होगा. दैट इज द होल आइडिया बिहाइंड दिस. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस कॉन्सेप्ट, वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट. सो नाउ वी हैव थ्री फॉर्म ऑफ टैंजेंट्स. पहला स्लोप फॉर्म, दूसरा पॉइंट फॉर्म और तीसरा पैरामेट्रिक फॉर्म. अब पैरामेट्रिक फॉर्म में हम कुछ प्रॉपर्टीज सॉल्व कर रहे थे. नाउ एक और प्रॉपर्टी, ये एक पैराबोला एंड दिस इज अ फोकल कॉर्ड. फोकल कॉर्ड के एंड पे हमने टैंजेंट बनाया, तो टैंजेंट्स आपस में परपेंडिकुलर हुए और वो डायरेक्ट्रिक्स को पे लाई करेगा. एक क्वेश्चन है, अगर मैं ये T1 और T2 वाले पॉइंट को, मतलब A और B पॉइंट को डायमीटर मान के सर्कल बनाऊंगा, सो व्हाट आई एम गोइंग टू टेल यू इज कि वो सर्कल डायरेक्ट्रिक्स को उस पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट पे टच करेगा. द स्टेटमेंट इज सर्कल ड्रॉन ऑन फोकल कॉर्ड, फोकस साइज ले सकते हैं, फोकल कॉर्ड एज डायमीटर टचेस द डायरेक्ट्रिक्स. सर्कल विद फोकल कॉर्ड एज डायमीटर, लेट मी राइट इट, सर्कल विद फोकल कॉर्ड एज डायमीटर टचेस द डायरेक्ट्रिक्स. और कट भी टच भी कहां करेगा? जहां पे दोनों पॉइंट पे टैंजेंट्स मीट करते हैं. क्यों? आपको पता है ना सेमी सर्कल का एंगल 90 होता है. तो अगर ये 90 डिग्री बन रहा है यहाँ पे, थोड़ा कलर चेंज करता हूं मैं, प्रोमिनेंट दिखेगा. इफ दिस एंगल इज 90, सो दिस हैज टू बी डायमीटर, क्योंकि डायमीटर ही 90 डिग्री बनाएगा. सो सर्कल विद फोकल कॉर्ड एज डायमीटर विल टच द डायरेक्ट्रिक्स. ओके, सो दैट इज अनदर प्रॉपर्टी. नेक्स्ट प्रॉपर्टी, आई विल ट्राई टू एड सम वीडियोस और GIF in the editing, if possible I will try to do that so that it will be easily understandable. So another idea, ye ek tangent hai, there is this tangent at this point P. Focus ऐसे, focus से अगर आप perpendicular drop करोगे, focus से if you draw a perpendicular to tangent, ये जो tangent है PT, T अभी draw नहीं किया मैंने, जो P point पे tangent है black line, उस पे अगर focus से perpendicular drop करोगे, so वो फुट अप परपेंडिकुलर टैंजेंट एट वर्टेक्स पे लाई करता है. इन दिस केस इट इज वाई एक्सिस, ये देखो 90 डिग्री. ओके, लेट मी ड्रॉ सम मोर फॉर क्लैरिटी. सपोज दिस इज द टैंजेंट. अब ये टैंजेंट पे जब मैं फोकस से परपेंडिकुलर ड्रॉप करूंगा तो वो कहाँ जाएगा? थिंक ऑफ दिस, दैट विल बी एट
टेंजेंट एट वर्टेक्स इन दिस केस वाई एक्सिस, मतलब यहाँ ये फुट ऑफ परपेंडिकुलर होगा. इफ आई टेक दिस टेंजेंट, तो टेंजेंट पे फोकस से फुट ऑफ परपेंडिकुलर कहाँ जाएगा, थिंक ऑफ दिस इन योर माइंड, एंड दैट विल बी लाइक दिस. मतलब हर केस में वो टेंजेंट एट वर्टेक्स हो. ये तो स्टैंडर्ड केसेस थे. सपोज ऐसा कोई केस है, ये एक्सिस है, तो ये उसका एक्सिस हो गया, ये टेंजेंट एट वर्टेक्स हो गया, ये डायरेक्ट्रिक्स हो गया और ये फोकस हो गया. इफ आई टेक अ टेंजेंट लाइक दिस और इस पे इफ आई ड्रॉ परपेंडिकुलर फ्रॉम फोकस, तो दैट विल बी, थिंक ऑफ दिस कि कौन सा पॉइंट होगा, एंड दैट विल बी दिस पॉइंट, क्योंकि दिस इज टेंजेंट एट वर्टेक्स. इट्स नॉट वाई एक्सिस, इट इज टेंजेंट एट वर्टेक्स. तो वो याद रखने का कि टेंजेंट एट वर्टेक्स पे मीट करेगा. सो दिस इज अ स्टैंडर्ड रिजल्ट, नो डाउन. फुट अप परपेंडिकुलर फ्रॉम फोकस, परपेंडिकुलर फ्रॉम फोकस perpendicular from focus to any tangent to parabola meet the parabola at tangent at vertex. That is one single thing. Perpendicular from focus to any tangent to parabola, meet the tangent at tangent at vertex. देखना, tangent at दो बार आया है. So sometimes you feel कि वो misprint हो गया, दो बार लिख गया. नहीं, meet the tangent, ये वाला tangent at tangent at vertex, ये वाला. तो जो tangent की बात कर रहे हैं वो PT है, और जो tangent at vertex बोल रहे हैं वो OT है. So perpendicular from focus to any point, so to any tangent to the parabola, meet the tangent at vertex. Understood? Okay. Now I'm going to change this. So if you want to take a picture, take right now. अब ये देखो, ये जो PS है वो T point पे 90 बना रहा है. तो if I draw a circle with PS as diameter, what will happen? You see where I'm going with this? If I draw a circle with PS as diameter, what will do? It will be touching the tangent at vertex. It will touch the tangent at vertex. क्यों? 90 degree बन रहा है. मतलब ये सेमी सर्कल है. मतलब ये डायमीटर होगा और बीच में कहीं उसका सेंटर हो जाएगा. और बात, काफी गंदा होने वाला है डायग्राम. ये जो PQ मान लेते हैं, PQ इज द फोकल पॉइंट, तो SQ भी तो एंड ऑफ वो है, क्या सेगमेंट ऑफ फोकल कॉर्ड है. अब Q पे अगर मैं टैंजेंट बनाता हूं, इफ आई ड्रॉ द टैंजेंट एट Q, देन थिंक ऑफ उस पे अगर मैं वर्टेक्स से फोकस से परपेंडिकुलर ड्रॉप करता हूं, तो वो कहां मीट करेगा? वेयर विल बी द फुट ऑफ परपेंडिकुलर फ्रॉम फोकस to the tangent at Q. कहाँ होता है? To the tangent at vertex, at this point. मतलब perpendicular drop करेंगे तो यहाँ आएगा, this angle is 90.
In this case, it looks like more than 90, but actually it will be 90. And so, if I draw the circle with SQ as diameter, it will be again touching the tangent at vertex. Both the circles are not looking like circle, but that is the case with parabola. Jo agar I'm, if I find a GIF of this kind, something, or I will try to create something, then you will find it perfectly circle. But the thing is, ki segment of focal chord ko diameter maan ke circle banaoge to wo tangent at vertex ko touch kare. Statement is, circle drawn on segments of focal chord as diameter touches tangent at vertex. आपको कुछ याद आ रहा होगा, ऐसा ही पहले कुछ किया हमने. लेट्स सी, रिमेंबर, इट इज दिस सर्कल विद फोकल कॉर्ड एज डायमीटर. सर्कल विद फोकल कॉर्ड एज डायमीटर टचेस द डायरेक्ट्रिक्स. अब इस ग्राफ को देख, थिंक ऑफ इट कि अगर मैं फोकस से ए वाले टैंजेंट पे, टैंजेंट एट टी वन परपेंडिकुलर ड्रॉप करूंगा तो वो कहाँ जाएगा, कौन सा पॉइंट. थिंक ऑफ इट, इमेजिन एंड मार्क दैट पॉइंट ऑन योर ओन, एंड दैट विल बी दिस पॉइंट. दिस पॉइंट, रेड पॉइंट. टैंजेंट एट वर्टेक्स को जहां कट करेगा वहीं जाएगा, तो दैट वुड बी द परपेंडिकुलर. और टैंजेंट एट बी, टैंजेंट एट बी इफ आई ड्रॉ अच्छे से, टैंजेंट एट बी पे अगर फोकस से परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे तो वो कहां मीट करेगा. देखो, देयर आर सो मेनी पॉइंट्स, सो यू हैव टू बी वेरी श्योर. एंड आई विल बी चेंजिंग सम थिंग्स. पैराबोला ही चेंज कर रहा हूं मैं, मतलब उस समय थोड़ा एक्यूरेसी नहीं था. सो इन दिस केस द फुट ऑफ परपेंडिकुलर टू द टैंजेंट एट बी फ्रॉम फोकस विल बी दिस पॉइंट. एंड ए एस को, सेगमेंट ऑफ फोकल कॉर्ड को डायमीटर मान के सर्कल बनाओगे तो वो टैंजेंट एट वर्टेक्स को उसी पॉइंट पे मीट करेगा, फुट ऑफ परपेंडिकुलर पे. और नीचे वाला भी, अगर फोकल कॉर्ड को डायमीटर मान के सर्कल, देखो मैंने सेम ही सर्कल बनाया, तो ये इसी पॉइंट पे टच करेगा. तो देयर आर थ्री सच सर्कल्स आर देयर. अगर मैं अलग से बनाऊ, इट इज समथिंग लाइक दिस एंड दिस एंड दिस. ये पूरा फोकल कॉर्ड और इसके दो पार्ट, जो एक बड़ा पार्ट है, छोटा है, दीज आर सेगमेंट्स ऑफ फोकल कॉर्ड. ओके, और ये बाद में हम यूज भी करते हैं कि जो रेडियाई होते हैं वो आएगा 1/√R1 + 1/√R2 = 1/√R3. वो थोड़ा डिफरेंट केस में होता है, बट इट विल बी समथिंग लाइक दिस. सो वापस आते थे. नाउ आई एम गोइंग टू स्पॉइल दिस डायग्राम आल्सो. सेगमेंट ऑफ फोकल कॉर्ड को डायमीटर मान के हमने सर्कल बनाया तो टैंजेंट एट वर्टेक्स पे मीट किया. और इस पूरे फोकल कॉर्ड को अगर मैं डायमीटर मान के सर्कल बनाऊंगा तो वो किसको टच करेगा, दैट विल टच द डायरेक्ट्रिक्स एट लेट्स से पॉइंट आर. ओके, नाउ द क्वेश्चन, इफ आई ड्रॉ टैंजेंट्स टू दिस पैराबोला फ्रॉम आर, तो पैराबोला को कहां मीट करेगा. आई नो यू विल नॉट पॉज, सो आई एम गिविंग यू टाइम. आर पॉइंट से अगर मैं पैराबोला पे टैंजेंट्स बनाऊं तो उसको कहां मीट करेगा. And the answer is, please pause and think about it, and that will meet it at
P and Q. डायरेक्ट्रिक्स के किसी भी पॉइंट से टेंजेंट बनाते हैं तो वो कहाँ मीट करता है पैराबोला को, एट द एंड ऑफ फोकल कॉर्ड, तो फोकल कॉर्ड के एंड पे ही मीट करेगा। और आपको पता भी है कि ये 90 डिग्री होता है, इसीलिए सर्कल यहाँ से पास किया। तो काफी गंदा कर दिया मैंने सर्कल, और नाउ आई एम गोइंग टू क्लीन इट अप। So this is the situation. So this was another property. Now next tangent ho gaya aur chord ke relations ho gaya. Now one tangent we already did. Do tangent ko humne deal kar diya. Aur ab kya number aaya? Three tangents. तो फर्स्ट टैंजेंट विल बी t1y इक्वल टू x प्लस at1 स्क्वायर, सेकंड टैंजेंट t2y इक्वल टू x प्लस at2 स्क्वायर, थर्ड टैंजेंट t3y इक्वल टू x प्लस at3 स्क्वायर। नाउ लेट मी ड्रॉ दिस थ्री टैंजेंट्स वन बाय वन। तो फर्स्ट वन इज दिस एट दिस पॉइंट, सेकंड वन हम ले लेते हैं ऐसा कुछ एट दिस पॉइंट, थर्ड में ले लेता हूँ। लेट्स टेक ए बी एंड सी। ए का कोऑर्डिनेट क्या होगा? ए का कोऑर्डिनेट होगा ए टी वन स्क्वायर कॉमा टू ए टी वन, मतलब पॉइंट टी वन है, बी इज पॉइंट टी टू एंड सी इज पॉइंट टी। नाउ यू हैव टू फाइंड एरिया ऑफ दिस ट्राइंगल, विच ट्राइंगल मेड बाय द टैंजेंट्स। तो यू नीड टू फाइंड एरिया ऑफ ट्राइंगल फॉर्म बाय टैंजेंट्स एट टी वन टी टू एंड टी थ्री, एंड दैट विल बी व्हाट। ये टैंजेंट्स का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पता है हमें, व्हाट वुड बी दिस पॉइंट? ये इंटरसेक्शन पॉइंट है ऑफ टैंजेंट्स एट टी वन एंड टी टू, एंड दैट विल बी ए टी वन टी टू at1 plus t2। याद करो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ टैंजेंट्स। व्हाट अबाउट दिस पॉइंट? ये है t1 और t3 पे टैंजेंट्स का इंटरसेक्शन, तो होगा at1 t3 at1 plus t3। एंड द थर्ड पॉइंट लेट्स टेक इट t1 और t2 वाला हो गया r, t1 और t3 वाला हो गया q एंड दिस विल बी, सो दैट विल बी at2 t3 comma a t2 plus t3। So if we know the points of vertices of a triangle, so how do we find the area? We find the area by 1 by 2 mod of x1 y1 1, x2 y2 1 and x3 y3 1। अब इसको सॉल्व करना बचा है, इसको सॉल्व करेंगे तो we will get a square by 2। कैसे देखना, फर्स्ट कॉलम से ए बाहर निकाल लियो और सेकंड कॉलम से ए बाहर निकाल, बाकी जो बचा दैट इज है टी वन माइनस टी टू, टी टू माइनस टी थ्री, टी थ्री माइनस टी वन मॉड, तो हमें लगाना है। ये डिटर्मिनेंट का प्रॉब्लम है, यू कैन सॉल्व, इफ नॉट देन स्टडी डिटर्मिनेंट एंड यू विल बी एबल टू मैनेज दिस। वैसे आपको फिजिक्स में काफी यूज किया होगा, एक दो बार आपने डिटर्मिनेंट एक्सपेंशन का तरीका बताया जाता है, मैथ्स में आएंगे अगर आप ट्वेल्थ में कर चुके हैं डिटर्मिनेंट तो आपको प्रॉपर्टीज पता होंगी। देयर आर सो मेनी वेज, सो आई एम नॉट गोइंग टू दैट, बट दैट इज द एरिया ऑफ ट्रायंगल PQR एंड द सेकंड एरिया यू हैव टू फाइंड इज एरिया ऑफ ट्राइंगल ए बी सी, मतलब दिस ट्राइंगल। तो एरिया ऑफ ट्राइंगल ए बी सी विल बी हाफ, पॉइंट्स क्या थे ए टी वन स्क्वायर कॉमा टू ए टी वन, ए टी टू स्क्वायर कॉमा टू ए टी टू,
एंड ए टी थ्री स्क्वायर तो हमारा 283 और इधर 111 आ जाएगा। फर्स्ट कॉलम से a कॉमन आएगा, सेकेंड कॉलम से 2a कॉमन आएगा, तो ये a स्क्वायर हो गया और बाकी बचा t1 square t1 1 t2 square t2 1 t3 square t3 1 और उसका वैल्यू होता है t1 minus t2 t2 minus t3 and t3 minus t1। मोड़ तो लगेगा मत, और ये स्टैंडर्ड है 1a a square 1b b square 1c c square का डिटर्मिनेंट होता है a माइनस b, b माइनस c, c माइनस a, but that is part of determinant, so I'm not going to that. What I want to tell you that, you see, delta PQR और delta ABC में क्या relation है? ABC का half है PQR. देख के भी लग रहा है साफ साफ, मतलब साफ साफ तो नहीं, देख के लग रहा है छोटा है, हाफ के आसपास है, बट कैलकुलेशन में देखो सो एवरीवेयर व्हाट वी हैव a स्क्वायर t1 minus t2 t2 minus t3 t3 minus t1 तो ओनली दिस 2 इज एक्स्ट्रा, मतलब PQR का एरिया जो है वो ABC के एरिया का हाफ होगा। अगेन अ स्टैंडर्ड रिजल्ट दैट यू शुड रिमेंबर. There are so many other results also, but I'm not going to that at this time, and we will discuss that with some examples. Okay. Thank you.